एक घने जंगल में एक ताकतवर शेर रहता था। सब जानवर उससे डरते थे। एक दिन शेर कांटों में फंस गया और दर्द से कराहने लगा। तभी एक नन्ही चिड़िया आई। सब डर गए, पर चिड़िया नहीं डरी। उसने अपनी छोटी चोंच से शेर के कांटे निकाले। शेर की आंखों में आंसू आ गए। उसने कहा, ताकत से नहीं, दया से दिल जीते जाते हैं। उस दिन से शेर और चिड़िया अच्छे दोस्त बन गए। चिड़िया के लिए लाइक सब्सक्राइब करें।